आपका स्वागत है। बहुत बोर कर रहा है, मैं बाहर जाके बैठता हूँ। तो आज मौसम बहुत सुहाना है, मुझे बाहर जाना है। मेरे तो चने भी खत्म होने वाले हैं अब। ये मेरी नानी है बाय द वे। और अब हम जाएंगे बाहर। दीदी कहाँ है? दीदी, मेरी दीदी को बोलना पड़ेगा बाहर जाने के लिए। दीदी, दीदी सुनो, मुझे बाहर लेके चलो ना प्लीज। मुझे पहनाओ चेन और लेके चलो बाहर। ये लोगों ने इतना कचरा कर रखा है कि मैं पोटी कहाँ करूँ? ये ह्यूमंस भी ना, मैं पोटी कहाँ करूँ? पोटी डन। अब हम खेलेंगे। चलो मुझे पकड़ के दिखाओ प्लीज। नहीं पकड़ पाए ना? देखा? मुझे पकड़ो, पकड़ो। You're never gonna catch me. ये कौन है आपकी दोस्त? हाँ, ये कौन सी आ गई गाय? ये तो मेरी दोस्त नहीं है, भागो। मुझे पकड़ो। नहीं पकड़ पाओगे तुम बच्चों। अच्छा अब मैं थक गया, अब मुझे मत पकड़ना प्लीज। अब मुझे नहीं पकड़ना, अब मुझे घर लेके चलो दीदी प्लीज। मैं क्या करूँ? मैं थक गया। मुझे पकड़ोगे तो नहीं? पकड़ना मत। अच्छा ठीक है। अरे गाइस, अब मैं घर जा रहा हूँ। चलो घर, वो रहा मेरा घर रोड के उस पार। और मैं अब जाऊंगा घर। अरे मैं बहुत खुश हूँ। Oh my God! Wow! तो गाइस, मेरा चेन का जो हुक है वो टूट गया और कहीं गुम हो गया, तो दीदी को मुझे गोदी करके ले जाना पड़ रहा है। और ये बात तो सही है कि मैं बहुत मोटी हूँ और दीदी मुझे उठा के थक गई है। थोड़ा दूर, कम ऑन दीदी, घर आ गया। आप कर सकते हो। वैसे आपने मेरे वीडियो लाइक और सब्सक्राइब किया कि नहीं? कर देना जल्दी से। गाड़ी आ रही है। मुझे तो रोड क्रॉस करना बिल्कुल नहीं पसंद। गोदी में कितना मजा आ रहा है। घर आ गया। बाय गाइस। तो गाइस, मुझे लगता है आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा।